सरप्राइज, जो भी तुम्हें चाहिए ले लो डार्लिंग। ओह, ये खाली है। सबसे प्यारा कौन है? ये भी खाली है। कोई बात नहीं डार्लिंग, सब ठीक हो जाएगा। वहाँ पर ट्राई करो। ओह, ये कितना प्यारा है। मुझे ये पपी चाहिए। तो ये तुम्हारा है। ओह, इसे नहाना चाहिए और मुझे माउथ वॉश चाहिए। चलो चलिए। मुझे तुमसे बहुत प्यार है। ओह नहीं, पपराजी, पिक्चर्स मत लो। खैर, तुम मेरी अच्छी साइड से लेना। क्या रास्ता साफ है? तो चलो चले। ध्यान से। मैं जानता था मुझे नए पार्टनर की जरूरत है। अंदर चलो भी। हे, ये जगह अच्छी है। आ जाओ। ओह, बहुत जोर से लगी। शुक्र है मैं सर के बल ही गिरा। अरे वाह, हमारी तो जिंदगी बन गई। जितना ले सकते हो ले लो। कितने खूबसूरत फूल हैं। तुम क्या कर रहे हो? पर ये बहुत स्क्विशी है। हमें महंगी चीजें लेनी है। ओह, माफ कर दो बॉस। यहाँ और सोना पड़ा है। जल्दी करो, सब कुछ उठा लो। सच में? नॉलेज भी तो महंगी होती है। क्या तुमने वो देखा? वो क्या है? पता नहीं, पर मुझे डर लग रहा है। मुझे पकड़ो। चलो चलो यहाँ से। भागो। यहाँ क्या हो रहा है? क्या तुम ठीक हो प्रेशियस? हे भगवान, क्या गड़बड़ है? यहाँ हुआ क्या है? ओह प्रेशियस, तुम यहाँ हो? मेरे प्यारे बच्चे, तुम ठीक तो हो? मैं घबरा गई थी। खिड़की क्यों खुली है? शांत रहो। हे प्रेशियस, सबसे प्यारा डॉग कौन है? तुम हो। मेरे पास तुम्हारे लिए एक खास ट्रीट है। ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छी है। मजे करो। हाँ? शायद तुम्हें बहुत भूख लगी थी। तो तुम यहाँ कैसे आ गए? तुमने तो मुझे डरा ही दिया। ठीक है, थोड़ा और ले लो। और तो ये लो। वाह प्रेशियस, तुम्हें अपना खाना चबा कर खाना चाहिए। डार्लिंग, मैं तैयार हूँ। मैंने किस पर पैर रख दिया? ये यहाँ कैसे आ गया? इतनी गंदी बदबू कहाँ से आ रही है? ओह, कितना गंदा है। हाँ, यहाँ और है। ये इस तरफ जा रहा है। मुझे इसके साथ साथ चलना चाहिए। ये बहुत बुरी बदबू है और बढ़ती ही जा रही है। मुझे इसे यहाँ से हटाना होगा। प्रेशियस को टॉयलेट जाना सीखना चाहिए। जरा रुको। मतलब ये अच्छा तो लग रहा है। स्पा में लड़कियाँ ये देखकर बहुत जलेंगी। ये लो प्रेशियस, खा लो। मम्मी को और गोल्ड रिंग्स की जरूरत है। ये तो कमाल है, पर हमें इसकी स्मेल का कुछ करना होगा। एक ब्रश स्ट्रोक यहाँ। मुझे तुम्हारी ब्यूटी कैप्चर करनी है प्रेशियस। शानदार। हेलो डियर। आओ मम्मी को गले लगाओ प्रेशियस। आखिरकार मेरा मास्टरपीस पूरा बन गया। डार्लिंग, तुमने तो कमाल कर दिया। इसे गैलरी में होना चाहिए। तुम्हें क्या लगता है प्रेशियस? नहीं, तुम्हें वाटर कलर पसंद है? माफ करना हनी। बहुत बुरा हुआ। उप्स। अब देखो मैंने क्या कर दिया। मैंने बहुत कोशिश की। ये बहुत गलत बात है। तुम नीचे जाओ प्रेशियस। कोई बात नहीं डियर, तुम आर्ट खरीद भी सकते हो। तुम ठीक कह रहे हो, क्योंकि मैं अमीर हूँ। वाह, जरा वो देखो प्रेशियस, तुम तो जीनियस हो। कमाल है। जरा ये देखो, ये तो नेचुरल टैलेंट है। ब्लैक एंड व्हाइट का इतना बड़ा चेंज, ये परफेक्ट है। ओह, लाजवाब। मुझे बहुत पसंद आया। ओह हाय डार्लिंग। और प्रेशियस तो बहुत सुंदर लग रहा है। चलो तुम्हें यहाँ बिठा दूँ।
चलो थोड़ा आराम हो जाए, मुझे इसकी बहुत जरूरत है। ओह, गुदगुदी हुई। मैनिक्योर से बहुत अच्छा लगता है। मुझे स्टाइल पसंद है, ये कमाल है। ये पेरिस का लेटेस्ट डिजाइन है। ओह, तुम बहुत खूबसूरत लग रहे हो। मम्मी को तुमसे बहुत प्यार है। मैंने कर दिखाया। तुम्हें ये मिलना चाहिए। जरा मुझे देखने दो। हनी, थोड़े कम पड़ गए। मुझे अपना काम बहुत पसंद है। शाओ, हम सैलून से निकल ही रहे हैं। लंच? हाँ, बहुत मजा आएगा। प्रेशियस, स्वीटी, वापस आओ। वो कहाँ चला गया? प्रेशियस! ओह नहीं! प्रेशियस, वहाँ से बाहर निकलो। तुम अपना लुक खराब कर रहे हो। कितना गंदा है। अभी मैंने अपने नेल्स करवाए थे। यक! इधर आओ। तुम्हारा खूबसूरत फर ये कचरे से भर गया। इसीलिए मैं इन सब कामों के लिए लोगों को रखती हूँ। ठीक है, चलो थोड़ी मस्ती हो जाए। ये बोन पकड़ कर लाओगे? तैयार हो? जाओ लेकर आओ। दोबारा नहीं, बहुत हो गया। ओह, मैं जानती हूँ। आपने बुलाया मैडम? अरे हाँ, तुम आ गए। मैं चाहती हूँ तुम ये बोन लेकर आओ। मैं प्रेशियस को सिखाना चाहती हूँ। जाओ लेकर आओ। देखा प्रेशियस, तुम्हें ये करना है। ले आया मैडम। बहुत हुआ, अब ये प्रेशियस को दे दो। गुड बॉय। तुम भी ट्राई करोगे? ठीक है, चलो दोबारा ट्राई करें। ये लो प्रेशियस, तुम्हारी बारी। आ रहा हूँ सर। ये लीजिए सर। ये कैसा है सर? अच्छा लगा? मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ सर। मुझे तुम पर गर्व है प्रेशियस, और तुम पर भी। अच्छा लग रहा है। थैंक यू सर। हाय गाइस, मैंने सोचा ऑनलाइन आकर तुम्हें कमाल की लुक दिखाऊं। ला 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 ला। प्रेशियस, तुम बहुत प्यारे हो। ओह, जरा ये देखो। तुम सबसे अच्छे डॉग हो। ओए। वाह, इतने सारे लाइक्स। रुको, क्या हो रहा है? मैं तुम्हें हमेशा किस कर सकता हूँ। तुम कितने सॉफ्ट और फ्लफी हो। ओह, मैं समझ गई। इससे मुझे एक आइडिया आया। वो, ये तो लाजवाब है। हम फेमस हो गए। मतलब तुम फेमस हो गए प्रेशियस। मैं हमेशा से एक पॉप स्टार बनना चाहता था। इन सबको तुमसे प्यार है प्रेशियस। तुम सबसे अच्छे डॉग हो, और हमें से उसका 10% भी मिल गया। हम बहुत पैसा कमा रहे हैं। चाहे आप अमीर हो या गरीब, और चाहे आपके पास जितने भी पैसे हो, एक डॉग आपकी जिंदगी अच्छी बना सकता है। आपके पास पेट्स हैं? हमें नीचे कमेंट्स में उनके बारे में बताएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे ही और मजेदार वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।